घर वाले को कल डॉक्टर के पास ले गई थी, आँख वाले डॉक्टर के पास। उन्होंने साफ साफ जवाब दिया कि ठीक नहीं होगा। अब आप ही लोग बताइए। देखिए, ये आँखों के एक्सरा है जिसकी साफ साफ जवाब दिए हैं। जो इनकी नसें बैठ गई आँखों को, 3 साल से दिखाई नहीं दे रही है। इलाज करने की इतना औकात नहीं है, फिर भी कर रहे हैं। बोले हैं नहीं ठीक हो। अब आप ही लोग बताइए, अभी अगर हम नहीं कमाएंगे तो कैसे हम बच्चे पालेंगे? आप लोग सपोर्ट नहीं करते, लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते।